नमस्कार दोस्तों, इन्फो ट्रेड चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में जो है लेथ मशीन के कुछ क्वेश्चन है और वो मैं आपको आज बताऊंगा। ये दोस्तों 3 चक्र और 4 चक्र के कुछ क्वेश्चन है जो काफ़ी बार एग्जाम में आते रहते हैं। दोस्तों आप जो है वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखें और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और यदि आपने दोस्तों अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक कर लें। आज दोस्तों इसमें जो है आज मैं आपको 4 चक्र के जो है कुछ क्वेश्चन समझाऊंगा और आप भी इस तरह से अपने नोट्स बना सकते हैं। यदि आपको दोस्तों इस तरह से नोट्स जो है ये एक दोस्तों पीडीएफ फाइल है, पेड पीडीएफ फाइल है। इसका लिंक जो है नीचे दिया गया है, आप वहाँ से जो है इसे प्राप्त कर सकते हैं, उसको जो है बाय कर सकते हैं। तो मैं आपको जो है दिखाता हूँ किस तरह से जो क्वेश्चन लिखे गए हैं। तो दोस्तों आप सबसे पहले देखें, हेडिंग लिखी है फोर्जा चक्र। तो फोर्जा चक्र के दोस्तों क्वेश्चन आपने नीचे देखे 1 करके लिखा है। बॉडी जो है इसकी कास्ट आयरन की बनी होती है, तो आप भी इस तरह से शॉर्ट में लिख सकते हैं। फोर्जा चक्र की बॉडी कास्ट आयरन की बनी होती है। नंबर 2 पे लिखा स्पिंडल पर जो है भीतरी चूड़ियाँ कटी होती है, यानी कि इंटरनल उसमें जो है इस पर इंटरनल जो है थ्रेड जो है कटी होती है। इसके बाद अगर तीसरे पॉइंट की बात करें, यह चक्र दूसरे पर निर्भर होता है, यानी कि इंडिपेंडेंट चक्र है, यानी कि इस पर जो है दोस्तों सेंटर को निकालना पड़ता है। ठीक है, तो फोर्थ चक्र में जो हमें सेंटर निकालना पड़ता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसे हम इंग्लिश में बोलेंगे इंडिपेंडेंट चक्र। इसके बाद करते हैं हम फोर्थ पॉइंट की बात। तो फोर्थ पॉइंट आप देखिए, इसमें लिखा है इस पर गोलाकार वर्गाकार अनियमित जॉब को आसानी से पकड़ा जा सकता है। तो इस पर हम जो है गोलाकार जॉब भी, वर्गाकार जॉब भी हमारा स्क्वायर होगा। ठीक है, अनियमित आकार दोस्तों जॉब होगा कोई, उसको भी हम आसानी से पकड़ सकते हैं। और दोस्तों एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, यदि क्वेश्चन स्पेशल आ रहा है कि अनियमित आकार के जॉब को हम जो है किस चक पर पकड़ते हैं, तो वहाँ दोस्तों क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फेस प्लेट। ठीक है, आप ये भी याद रखें। तो ये दोस्तों 4 चक का क्वेश्चन है। और नंबर 5 पॉइंट में देखें, इसमें जो है 4 जा होते हैं, यानी कि 4 जो है इसके जबड़े होते हैं जिसके द्वारा जो है जॉब को पकड़ा जाता है। इसके बाद 5 पॉइंट की बात दोस्तों, 5 पॉइंट ये दोबारा लिखा है, तो यहाँ पे 6 पॉइंट है, इसमें सेंटर निकालना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें जो है सेंटर निकालना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों इसीलिए इसका नाम जो है इंडिपेंडेंट चक है। ठीक है, इसमें हमें सेंटर निकालना पड़ेगा। कोई भी हम जॉब की जब भी कोई ऑपरेशन करेंगे तो वहाँ हमें सेंटर निकालना पड़ता है। तो दोस्तों ये 6 पॉइंट है जो 4 चक के। काफ़ी बार दोस्तों एग्जाम में जो है इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो आप दोस्तों ऑब्जेक्टिव अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसका ऑब्जेक्टिव भी पढ़ सकते हैं अपनी बुक्स वगैरह में, लेकिन आप इस तरीके से लिखेंगे तो आपको जो है सिंपली दोस्तों आसानी से याद होंगे, यदि आप बार बार इन क्वेश्चन को भूलते हैं। तो इस तरह से आप जो है अपने नोट्स बना सकते हैं। चलिए दोस्तों 3 चक्र के क्वेश्चन देखते हैं। 3 चक्र के क्वेश्चन आप देखें सामने। तो 3 चक्र के क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहला आता है क्वेश्चन नंबर 1 पॉइंट देखें आप, बॉडी कास्ट आयरन की बनी होती है, इसमें 3 होते हैं, इसकी प्लेट पर स्क्रॉल चूड़ियाँ कटी होती है, यानी कि स्क्रॉल थ्रेड जो है इसकी जो प्लेट होती है 3 चक के अंदर, उसमें जो है स्क्रॉल थ्रेड कटी होती है। यह चक सेल्फ सेंट्रिक चक है, यानी कि ये जो है किसी पे दोस्तों डिपेंड नहीं करता, ऑटोमेटिक अपने आप ही जो है हम जब जॉब इसमें बांधेंगे, इसके जो 3 चक जो 3 जो जबड़े हैं उसको जब हम इसको टाइट करते हैं तो ऑटोमेटिक जो सेंटर में जॉब बन जाता है। ठीक है, तो इसलिए दोस्तों इसको सेल्फ सेंट्रिक चक कहा जाता है। इसके बाद हम देखते हैं फोर्थ पॉइंट देखें आप, इसमें सेंटर निकालना नहीं पड़ता। ठीक है, यानी कि इसमें सेंटर नहीं निकालना पड़ता, क्योंकि ये सेल्फ सेंट्रिक चक है, अपने आप ही निकालता है ऑटोमेटिक। इसके बाद 5 पॉइंट देखें, इस पर गोलाकार त्रिभुजाकार फर्स्ट जॉब को आसानी से पकड़ जाता है। ठीक है, तो ये दोस्तों ये हो गए 3 के क्वेश्चन। तो आप क्या करें, इस तरह से अपने नोट्स में लिखें और इन्हें दोस्तों याद रखें, क्योंकि आप इस जितना शॉर्ट से शॉर्ट लिखेंगे वो आपको जल्दी से जल्द याद हो जाता है। क्योंकि हम कोई भी चीज़ अपने हाथ से लिखेंगे दोस्तों, शॉर्ट में लिखेंगे तो वो हमें जो है अक्सर याद रहती है। दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट जो काफ़ी बार एग्जाम में आते रहते हैं, और भी बहुत से क्वेश्चन हो सकते हैं। आप इसी तरह से जो है स्टेप बाय स्टेप उन क्वेश्चन को लिख के और उन्हें जो है दोस्तों इस तरह से याद कर सकते हैं आप, क्योंकि ये इस तरह के क्वेश्चन जो है दोस्तों ये भले ही छोटे छोटे क्वेश्चन आप गुजरे हैं, लेकिन एग्जाम में जो है रिपीट किए जाते हैं बार बार। तो आप दोस्तों इस पीडीएफ फाइल को भी नीचे इसके जो है पेड पीडीएफ फाइल है, इसको नीचे जो है दिया गया है, आप वहाँ से ले सकते हैं। और इसमें दोस्तों 27 पेजेस हैं और इसी तरह के दोस्तों 60 टॉपिक्स हैं, जैसे ये आपको दिखाया गया है, और क्वेश्चन आंसर भी है। तो आप दोस्तों जो है इस तरह से अपने नोट्स बनाएं, और चाहे तो आप नीचे लिंक जाकर उसको जो है टेस्ट चेक कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और जल्दी ही दोस्तों लेथ मशीन के जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके लिए लाए जाएंगे, जो काफ़ी बार जो एग्जाम में आते रहते हैं और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल जो है दोस्तों होंगे। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों और भी कोई क्वेश्चन आपको मिले तो आप इसी तरह से जो है टॉपिक में जो अपने जहाँ भी आप लिखें इससे उस क्वेश्चन को जो नीचे ऐड करते रहें। तो काफ़ी दोस्तों इस तरह के जो नोट्स होते हैं उससे जो है हमें हेल्प मिलती है एग्जामों में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, और नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। अपना दोस्तों ध्यान रखें, ख्याल रखें, बाय बाय, टेक केयर।